वेलकम टू अदर टीएस ब्लॉग गाइस। आज मैं ये हम लोग का जगतसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट है। ये हम लोग का होंडा शोरूम के पास में मैं आया हूँ मेरा गाड़ी सर्विसिंग करने के लिए। देखिए कितना भी सब स्कूटी है, हर किस्म का गाड़ी है। यहाँ पे आइए और बेहतरीन प्राइस भी है। यहाँ पे पर डे सेलिंग हो रहा है। पर डे मिनिमम 200 पीसेस सेल हो रहा है। बहुत जगतसिंहपुर में नंबर 1 शोरूम है जो कि होंडा शोरूम। देखिए स्कूटी भी है बेहतरीन। देखिए पूरा अभी ये मार्केट में ये चल रहा है। ये अभी SP 125 बाइक ये बहुत अभी नंबर 1 चल रहा है, जो कि इसका पर डे सेलिंग हो रहा है 100 पीसेस, 100, 200, 300 ऐसा पीसेस पर डे सेल हो रहा है। बहुत अच्छा शोरूम है। जो कि देखिए ये स्कूटी है पूरा। यहाँ पे आइए, बहुत बेहतरीन प्राइस जो है। यहाँ के प्राइस भी अच्छा प्राइस भी है और यहाँ पे बहुत सा अच्छा सर्विस भी दे रहा है। शोरूम वाले ने अच्छे सर्विस भी दे रहे हैं और बहुत अच्छा प्राइस भी है। बहुत बेहतरीन भी शोरूम है। शोरूम देखिए, शोरूम ये सुपर है पूरा। मैं शोरूम के बाहर हूँ। देखिए ऐसा शोरूम, बहुत बेहतरीन शोरूम है।